Hello, class 10. Welcome to the lecture of precision, metal and non-metal. This is I think that the last chapter of class 10 NCERT. So, definition. What are metals? Now, we have to understand metals. Metals are naturally occurring in nature. ये आपका naturally occurring in nature होता है, पर किस फॉर्म में मिलता है वो ores. ores कुछ नहीं होता, ये आपका minerals associated with impurities. ठीक है ना, ये एक impurities का साथ मिलता है, like dust, rocks, mud, sand, ठीक है, and then they'll take to the industries and by using the roasting, smelting and extraction of metals वहां पर वो सेपरेट करते हैं. तो आपका metals क्या है, ये artificial नहीं है, it is occurring in natural form but associated with ores. Ores are nothing but it is a impurities. ये impurities के साथ मिलता है metals. Okay. Now metals का क्या वो tendency होता है, metals का किस लिए हम लोग metals वो होता है, लाइक फॉर एग्जाम्पल कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, स्ट्रोंशियम, निकल, कोबाल्ट, ठीक है, लेड, दे हैव द टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन. ये इलेक्ट्रॉन ये लूज कर सकता है, पर ये इलेक्ट्रॉन लूज करता है ये इसके ऊपर ये वैलेंसी के ऊपर डिपेंड भी करता है. ठीक है ना. अब जैसा आप पकड़ लो सोडियम का कितना, व्हाट इज द वैलेंसी ऑफ सोडियम इज 1. सो सोडियम क्या होता है, इट कैन लूज ओनली 1 इलेक्ट्रॉन. सो ये कहता है आपका मोनोकेटायन या सोडियम कैटायंस. ये एग्जांपल मैंने लिया है. सपोज ये मैग्नीशियम का वैलेंसी 2 है, तो मैग्नीशियम का वैलेंसी 2 है, मींस आउटरमोस्ट वैलेंस शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, 2 है, मींस का वैलेंसी 2 है. इट हैज द टेंडेंसी टू लूज 2 इलेक्ट्रॉन इन एक्वस सॉल्यूशन. लाइक फॉर इंस्टेंस द थर्ड वन केस, ये समझो ये एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम का वैलेंसी 3 है, मींस एल्यूमिनियम हैज अ टेंडेंसी, वो क्या होगा एक्वस सॉल्यूशन में 3 ही वो इलेक्ट्रॉन वो लूज कर सकता है. और क्या बनाएगा आपका, देखो ट्राई कैटायन. पहले सोडियम में क्या बनाया है, मोनोकैटायन, मींस एक कैटायन, एक इलेक्ट्रॉन लूज करा है. डाई कैटायन मींस 2 इलेक्ट्रॉन उन्होंने लूज करा सोल्यूशन में. और एल्यूमिनियम क्या हो गया, वो 3 कैटायन और 3 इलेक्ट्रॉन वो उन्होंने लूज करा है. किसे, ये सारा एक्वस सोल्यूशन में होता है, वाटर सोल्यूशन में. ठीक है. अब यहाँ पर देखो सोडियम को मैंने नेम दिया है, सोडियम के, और ये सारा ये फ्री स्टेट में ऑक्सीडेशन नंबर बोलता है इसको, ये ऑक्सीडेशन स्टेट ये आपका 0 होता है. देखो यहाँ पर ये इंक्रीज हो रहा है, देखो सोडियम का भी ना, देखो 0 to +1, मतलब ये आपका ऑक्सीडेशन रिएक्शन है. यस, दे हैव अ टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन एंड कन्वर्ट इट इनटू कैटायंस. दिस फेनोमेनन इज नोन एज ऑक्सीडेशन. देखो यहाँ पर 0, कोई भी एलिमेंट फ्री स्टेट में उनका ऑक्सीडेशन नंबर ये स्टेट 0 होता है. फिर उसके हिसाब से अगर एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कराते मोनोकैटायन बनाएगा, 2 इलेक्ट्रॉन डोनेट करा इक्वस सोल्यूशन में तो आपका डाइकैटायन बनाएगा, और 3 इलेक्ट्रॉन लूज करा तो उन्हें क्या बनाएगा, ट्राइकैटायंस. ठीक है. आई थिंक दिस इज अ इंट्रोडक्टरी पार्ट एंड लेटर ऑन विल कम टू द, और हम लोग ठीक से पढ़ेंगे प्रॉपर्टी लाइक फिजिकल प्रॉपर्टी एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑल्सो. ओके, टिल देन सब्सक्राइब माई, डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक माई चैनल. ओके, टिल देन गुड बाय, थैंक यू.